बहुत अच्छा नज़ारा है यहाँ पे। बीच में टापू भी है हमारे यहाँ से, बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे नाव वगैरह सब चलती है। ख्वाजा गरीब नवाज की दरगाह भी है अजमेर में ही है। 2.5 दिन का चौकड़ा सब अजमेर में है। प्लीज़ लाइक शेयर एंड कमेंट माई चैनल।